इसमें स्टीयरिंग साउंड आ रही है। स्टीयरिंग साउंड के लिए हमें पहले स्टीयरिंग खोलना पड़ेगा। सबसे पहले हम ये खोलते हैं। ये जैसे आप यहाँ से पकड़ के खींचोगे खिंच जाएगा। तो उसके बाद ये खोलना है। 17 नंबर का नट होता है हमारा। ये हमारी ग्रीसिंग खत्म हो जाती तो आती है आवाज़। ये चिपक के चलिए आ तो दिए खुरखुरा है, देखो खुरखुरा है। इसके लिए हम हिंज वैक्सिंग लुब्रिकेंट डालेंगे। ये मारुति का जेन्युइन वैक्स लुब्रिकेंट है। ये लगा डाला तो लाइट दिन लगा। बस हो गया हमारा। स्टीयरिंग की आवाज़ है तो, अरे स्टीयरिंग की आवाज़ उठा दो। वो अलग है, वो जो मैं देख रहा था ना वो आवाज़ गई। इसके लिए हम डंपर एडजस्ट करेंगे स्टीयरिंग आवाज़ में। फिर आ गई। अरे सच खत्म हो जाएगी वो। अभी तो शुरू में तो आएगी जब घूमेगी ना ये लुब्रिकेंट होगी अच्छी तरह, तब आवाज़ खत्म हो जाएगी। हाँ फिर आ गई। अब चली गई, कोई दिक्कत नहीं। क्या हो गया? इसे क्लॉथ से अच्छी तरह साफ करेंगे बाइक पहले। अब ज़्यादा साउंड बंद नहीं हुआ। ये वहाँ की तो नहीं आ रही स्टीयरिंग कॉलम में। बाकी वैसे खत्म हो गई। हाँ वो ख़त्म हो गई है, वो आवाज़ नहीं है। वहीं की आ रही है, लूज होगा ना उससे। स्टीयरिंग बोल्ट और लूज होगा ना तो उसी का होगा।
ऑयल भी पूरी इसकी गाड़ी को तो बोल रहा था लाइन में जी हम क्या हो गया? तो दिन गाड़ी खड़ी हुई इधर उधर आने के लिए ऑयल भी सब साथ वगैरह क्या खोल दे रहे? आ गया। इतनी बड़ी तो ये देखा है लंबी लाइन। मैं तो इसी से करता हूँ सर। पकड़िए। बस आ गए। सही लगा रहे हैं। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द मिल सके, और शेयर करना ना भूलें। और धन्यवाद।